हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं किशन यादव और आज की इस वीडियो में बताने वाले हैं कि हिचकी क्या है और क्यों आती है और क्या इसका ट्रीटमेंट है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले जानते हैं कि हिचकी क्या है। ये हिचकी हमारे शरीर का एक रिफ्लेक्टिव एक्शन प्रतिवर्ती क्रिया है। तो सबसे पहले हम घरेलू उपचार के बारे में जान लेते हैं। नंबर 1 है ठंडा पानी पीना चाहिए अथवा ठंडे पानी के गरारे किए जा सकते हैं। यह बर्फ़ का टुकड़ा मुंह में रखकर चूसना चाहिए, जिससे माइंड डिस्ट्रैक्ट होगा और हिचकी बंद हो जाएंगी। ठंडे पानी को आगे की ओर झुकाकर एक एक घूंट लेकर पीना चाहिए। नंबर 2, इसके अलावा गहरी सांस लें और सांसों को थाम कर रखा जाए और मुंह व नाक से सांस बाहर निकल पाए। इससे ब्लड में जो CO2 की मात्रा बढ़ जाती है, जिसकी वजह से माइंड डिस्ट्रैक्ट होता है और हिचकी बंद हो जाती है। इस क्रिया को दिन 3 से 4 बार दोहराया जा सकता है। नंबर 3 है एक चम्मच सुअर मुँह में लेकर 5 सेकंड तक मुंह में रखें और उसके बाद में 1 गिलास पानी के साथ उसे गटक जाएं, यानी उसको पी लें। इससे वैगस नर्वस स्टिमुलेट होती है और हिचकी बंद हो जाती है। लेकिन अगर घरेलू उपचार से अगर आराम ना हो तो एलोपैथिक ट्रीटमेंट दिया जाता है। तो उसमें एलोपैथिक ट्रीटमेंट सबसे पहले है सिरप, एंटासिड सिरप। यह 2-2 चम्मच दिन में 3 से 4 बार दे सकते हैं। और जब हिचकी आने से पेट में दर्द भी हो जाता है कभी कभी, तो उसको ठीक करने के लिए ड्रोटावेन 80 mg की टैबलेट दिन में दो टाइम दे सकते हैं, यानी 1 गोली सुबह और 1 गोली शाम को दे सकते हैं, जिससे कि जो हिचकी की वजह से पेट में जो तकलीफ है वो उससे आराम मिल जाए। इसके अलावा मुस्कुलर रिलैक्सेंस के रूप में ये टैबलेट लियोफेन बैक्लोफेन 10 mg की ये सुबह शाम दे सकते हैं। अगर उपयुक्त इस उपचार से यानी कि इस ट्रीटमेंट से आराम ना मिले तो हम इंजेक्शन दे सकते हैं, जिसमें है ड्रोटावेन 40 mg का इंजेक्शन। इसे कूल्हे पर लगा सकते हैं। और इसके साथ में क्लोरफेनामाजिन 50 mg का जो 2 ml का इंजेक्शन आता है, उसे हम कूल्हे पर लगा सकते हैं। और इसके ही साथ में क्लोरफेनामाजिन टैबलेट ये सुबह शाम 1 टैबलेट सुबह में 1 टैबलेट शाम में दे सकते हैं। इस ट्रीटमेंट से हिचकियाँ आपकी बंद हो जाएंगी। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। और आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर लें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। थैंक यू दोस्तों।